देश भर में लगातार कफ सिरप को लेकर आ रही खबरों के बाद झारखंड सरकार ने अहम फैसला लिया है। झारखंड सरकार ने 3 कफ सिरप की बिक्री, खरीद और उपयोग पर तत्काल प्रभाव से प्रतिबंध लगा दिया है। प्रतिबंधित सिरप हैं, पहला कोल्ड्रिफ्ट, दूसरा रेस्पीफ्रेश टीआर और तीसरा रिलाइफ। यह कदम मध्य प्रदेश और राजस्थान में इन सिरप के सेवन से बच्चों की मौत की घटनाओं के बाद उठाया गया है। राज्य औषधि नियंत्रण निदेशालय ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के निर्देश पर यह आदेश जारी किया है। सभी जिला औषधि निरीक्षकों को मेडिकल स्टोर और वितरकों से इन सिरप के नमूने एकत्र करने और प्रयोगशाला में जांच के लिए भेजने के निर्देश दिए गए हैं। हानिकारक पाए जाने पर सिरप जब्त कर नष्ट किए जाएंगे। स्वास्थ्य विभाग ने आम जनता से अपील की है कि इन सिरप का प्रयोग तुरंत बंद करें और किसी भी परेशानी पर नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र से संपर्क करें। इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।